बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इंशाल्लाह सब अल्लाह पाक की रहमत के साए में होंगे। तो व्यूअर्स, आज मैं एक सादा सी कश्मीरी डिश में लेके आई हूँ। ये मेथी चावल मैं पहले भी दे चुकी हूँ, इसकी वीडियो एक देसी घी के साथ। तो आज मैं इसको साबुत मूंग की दाल के साथ बना रही हूँ। ये मैंने एक मुट्ठी जो है हाफ तकरीबन कप मैंने मेथी दाना ये ले लिया, जो मोटे वाले मेथी के दाने होते हैं वो। तो इसको पहले हम चढ़ा देते हैं। इसको गलने में तकरीबन 1-1.5 घंटा लग जाता है। तो इसको मैं पहले चढ़ा देती हूँ। और साथ में जो मूंग की दाल है वो मैंने ले ली है तकरीबन 1.5 पाव के करीब। ये मैंने आधा घंटा पहले भिगो के रख ली थी। हरी जो साबुत मूंग की दाल होती है ना, ये वो वाली है। तो ये भी मैं चढ़ा देती हूँ। ये गले ख़राब वगैरह, खांसी, बुखार और ज़ुकाम की उसमें ये बहुत एक फ़ायदेमंद है ये। तो ये मैं सिंपल से तरीके से बना रही हूँ। सारी चीज़ें इसके अंदर ही मैं डाल रही हूँ एक ही वक्त में, साथ ही सारा। टमाटर मैंने दो टुकड़े करके, 2 हरी मिर्चें ये डाल दी। साथ में नमक 1 टीस्पून, खुशक धनिया 1 टीस्पून, हल्दी 1/2 टीस्पून। तो ये हाफ़ डन हो चुकी है। तो ये ब्राउन किया हुआ प्याज थोड़ा सा ये मैं इसमें डाल देती हूँ। अभी इसको थोड़ा सा फ़र्क है, मैं थोड़ा सा और इसको पकाऊंगी। तो मेथी हमारी तकरीबन ये गल चुकी है। इसको 1-1.5 घंटा हो चुका है पकते हुए। तो अब इसमें मैंने चावल तकरीबन 1 किलो लिए हैं और आधा घंटा पहले इनको मैंने भिगो के रख लिया था। ये इसमें ऐड कर देते हैं। मुझे इसकी जो है ना पिच भी चाहिए, तो इसमें नमक मैं पूरा ही डालूंगी ताकि तेज़ ना हो जाए। तो मैंने तकरीबन 2 टेबलस्पून नमक इसमें डाल दिया। इसके लिए काफ़ी होगा ये। तो चावल हमारे तकरीबन डन हो चुके हैं। इसको हम स्टैनर में डाल के स्टैन कर लेते हैं और मैं पिच इसकी जो है अलग कर लेती हूँ। ये ज़ुकाम और खांसी वगैरह सब कुछ हो रही है, बुखार, उसके लिए ये बहुत अच्छी है। रात को सोते वक्त अगर आप लोग ये लें तो इससे बहुत फ़ायदा होता है। और दाल भी हमारी गल चुकी है। टमाटर मैं ऐसे ही चमचे के साथ इसको थोड़ा सा मार लूँगी यहाँ पे, और बस इसको हम बघार लगा लेंगे। तो इसके बघार के लिए मैंने ले लिए लहसुन के 6-7 जवे और 1 टेबलस्पून साबुत ज़ीरा इसमें भी मैं ऐड करूँगी। इसको मैं ब्राउन कर लूँगी थोड़ा। जो मूंग की दाल होती है ये नज़ले ज़ुकाम के लिए ये भी बहुत अच्छी होती है। अगर इसका पानी आप निकाल के अच्छा सा पका के इसका पानी पिए तो वो भी गले ख़राब के लिए और खांसी वगैरह के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये पिसा हुआ ज़ीरा और काली मिर्च ये 1-1 टीस्पून ये मैंने डाल दिया। साथ में ये बघार, और अब हरा धनिया और ये हरी मिर्चें ये लंबी काट के ये थोड़ी सी मैं डाल देती हूँ। तो दाल हमारी भी तैयार हो चुकी है और चावल भी हमारे दम आ चुके हैं। इसकी फाइनल लुक। जी व्यूअर्स, तो माशाल्लाह से हमारी जो दाल चावल और ये पिच हमारी रेडी हो गई है। ये आजकल जो सीज़न चल रहा है, खांसी ज़ुकाम बुखार घर में हमारे भी सबको हो रहा है। तो अक्सर ही घरों में मैं सुन रही हूँ आजकल के ये मसला चल रहा है। तो इसके लिए ये बहुत ही अच्छी है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और लाइक और शेयर प्लीज़ ज़रूर कर दिया करें। और जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें और साथ लगी जो बेल है उसका बटन ज़रूर प्रेस किया करें। इस मेथड के साथ ये आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और मुझे उम्मीद है ये आपको पसंद आएंगे।
तो अल्लाह रब करीम से दुआ है कि लंबी उम्र के साथ आप सबको ढेरों ढेर खुशियाँ देखना नसीब फरमाए। आएंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह।